राधा जी, आपके लिए एक शायरी है। अपने होठों की मीठी मुस्कान भेज दो, अपने होठों की मीठी मुस्कान भेज दो, अपने नैनों के नशीले जाम भेज दो, अपने नैनों के नशीले जाम भेज दो। सोने का हो गया है वक्त, सोने का हो गया है वक्त, मेरे लिए प्यार भरा पैगाम भेज दो, पैगाम भेज दो।